रिक्शा कंट्रोलर देख सकते हैं दोस्तों, जो कि आया है मेरे पास। दो बोर्ड है जो कि सेम है, दोनों आया है कंट्रोलर रिपेयर होने के लिए। बहुत सारे वीडियो में हम देखते हैं ई रिक्शा का कंट्रोलर में जैसे 8 मॉसफेट ख़राब है, तो 8 मॉसफेट बदलने के बाद फिर कंट्रोलर को चला के देखते हैं। ऐसा नहीं है, अगर आप एक सेक्शन में 4 मॉसफेट है, दूसरे सेक्शन में भी 4 मॉसफेट है, दोनों साइड का उड़ा हुआ है, तो आप इधर भी एक मॉसफेट लगा सकते हैं और इस साइड भी एक मॉसफेट लगा के रीडिंग बना लीजिए। फिर आप काउंटर पे चला के देख लीजिए, एकदम रीडिंग बन जाएगा एक मॉसफेट पे भी। और आपने चला करके काउंटर पे, फिर उसके बाद लगाइए सारा मॉसफेट। आप खुशी टेक्निकल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ई रिक्शा कंट्रोलर।